गाइस, ये 4 लाइन का पार्ट 1 वीडियो है। हम इसका पार्ट 2 भी लाएंगे जल्द, जब ये फिनिश हो जाएगा ना, ऊपर वाला ब्रिज आपको दिखाते हैं। ब्रिज देखिए फुल हो जाएगा कंप्लीट, तो इसका सेकंड पार्ट भी आएगा। तो आप सब चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब, चैनल को लाइक कमेंट जरूर करिएगा। इसका नेक्स्ट पार्ट जरूर देखिएगा, तो आपको पता चलेगा कि हाँ बोला था ब्रिज जगह यहाँ पर रेल का ब्रिज पूरा बन जाएगा रोड। तो आपको सब ब्रिज का नेक्स्ट पार्ट में आपको आगे भी लेके जाएंगे, आगे तक दिखाएंगे। ठीक है, मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट के साथ।